नमस्कार दोस्तों, मैं शिवांशु सूरज टेक फीचर में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम अपग्रेड करने वाले हैं अपने लैपटॉप को, जो कि है इंस्पायरन 153567 और इसके जो 1 TB का हार्ड ड्राइव है बट और i5 7 जनरेशन है, होते हुए भी काफ़ी ज़्यादा स्लो में चलता है। ठीक है, तो इसको जो हम आज अपग्रेड करने वाले हैं अपने इस SSD से। और ये हमारे पास में WD का जो हमें करीब करीब ये 1600 रुपये का, आपको जो ऑनलाइन पे 1700-1800 का भी मिल जाएगा और ऑफलाइन में आपको मीन ये 1600-1700 किसी भी रेट पे आपको मिल सकता है। ठीक है, और ये जो आपको SSD होता है, और SSD आपको पता ही होगा काफ़ी ज़्यादा फास्टेस्ट होता है। वैसे बोला जाता है कि 10 टाइम ज़्यादा फास्ट होता है। बेसिकली सैमसंग इतना ज़्यादा स्पीड नहीं होता, बट हाँ फिर भी ये काफ़ी ज़्यादा स्पीड होता है एज कम्पेयर टू सॉलिड मैकेनिकल ड्राइव जो हमारा हार्ड ड्राइव होता है। तो उससे हम इसको अपग्रेड करने वाले हैं। और मैं इस लैपटॉप के बारे में बताऊँ तो दोस्तों, ये लैपटॉप जो है थोड़ा सा न्यू डिजाइन पे बनाया हुआ है, न्यू बेस्ड ऑन है। तो इसमें जो हमें पूरा सारा का सारा बैक साइड को ओपन करना होगा, उसके बाद ही हम इसमें जो अपना ये SSD लगा सकते हैं। वैसे बाकी पहले का हार्ड ड्राइव में जो लैपटॉप था उसमें जो हमें बस आपको मैं दिखा दे रहा हूँ यहाँ पे कि ये जो यहाँ से केस हटा देते थे और यहाँ पे हार्ड ड्राइव लग जाता था। लेकिन अभी के पोर्शन में इसको पूरा का पूरा ओपन करना होगा हमें, एंड उसके बाद में इसमें इंस्टॉल होगा हमारा ये नया वाला SSD। ठीक है, तो चलिए। और इसके लिए जो हमें फिर बूटेबल पेन ड्राइव भी चाहिए, तो मैंने यहाँ पे जो अपना बूटेबल बना लिया है। ये मेरे पास में बूटेबल जो SD कार्ड है, और इसके जरिए से हम इसमें बूट करने वाले हैं और विंडो इसमें डालने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए हम इसको कारनामा करते हैं। ओके, तो दोस्तों अभी जो हमारे लैपटॉप में हार्ड ड्राइव लगा हुआ है और इसको जो हम चेक करने वाले हैं कि कितने देर में बूट होकर के हमें जो स्क्रीन मिल जाता है वर्क के लिए। तो यहाँ पे हमारे पास में स्टॉप वॉच, चलिए मैं स्टॉप वॉच लेके आ जा रहा हूँ फिलहाल। वेयर इज दैट? या तो हम इसको ओपन ऑन करते, ये हो गया ऑन, और ये मैंने इसमें भी बटन दबा दिया। तो देखते हैं ये हमारा जस्ट ऑन कितने देर में होता है। ठीक है, तो 7 सेकंड हुए हैं, अभी 9 सेकंड। तो दोस्तों SSD में बोला जाता है कि मोस्ट प्रोबेबली 20 to 25 सेकंड में जो हमारा विंडो अपने यूज के लिए वर्क के लिए आ जाता है ऑन होकर के। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 36 सेकंड हो चुका है और 38 एंड 40 सेकंड हो गया, लेकिन अभी भी ये बूट हो ही रहा है। तो जस्ट हम वेट ही कर रहे हैं कभी तक बूट होता है और पूरा टोटल टाइम देखते हैं। जबकि इसमें जो i5 7 जनरेशन का प्रोसेसर है एंड 4 GB रैम है। मुझे नहीं लगता कि ये जो रियल का इतना प्रॉब्लम है। और हाँ, ये जो यहाँ लॉक स्क्रीन पे पहुंचा है 2 मिनट 44 सेकंड में। ठीक है, वाह। पूरे तरीके से हमें वर्क करने के लिए मतलब कि 3 मिनट ही लगा दिया ऑन होने में। ठीक है, तो आपने देखा। अब चलिए, अब मैं इसको जो शट डाउन करता हूं और फिर से हम देखते हैं। ये जो 3 मिनट के करीब करीब 2 मिनट 48 सेकंड हमारा लगा है, और इसे मैं ले जा रहा हूं शट डाउन में। ठीक है, इसको हम जो रीसेट कर ले रहे हैं। ओके, एंड ओके, यहाँ पे हमारे पास में स्टॉप वॉच या तो ओके, तो हमने जो दोनों को एक ही साथ में क्लिक किया है, शट डाउन को भी और इसे भी। तो देखते हैं ये कब तक ये शट डाउन होता है। ओके, तो ये स्टार्ट हुआ है अभी। या तो ये जो शट डाउन हुआ है करीब करीब 40 सेकंड में शट डाउन हुआ है। और बस अभी जो हम इसे चेंज करेंगे, SSD लगाएंगे। और साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पे हम जो कैडी यूज करने वाले हैं। अब ये क्या होता है कि हम जो SSD साथ में हार्ड ड्राइव दोनों यूज कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए हमें जो CD ड्राइव हटाना होता है। और आप पूरा वीडियो देखिएगा तो आपको सारा कुछ समझ आ जाएगा मामला कि कैसे क्या है। ओके, तो दोस्तों इसे ओपन करने के लिए सबसे पहले हमें पीछे से इसे सारे के सारे जितने भी स्क्रू है उसे हटाने होंगे। ठीक, और स्क्रू जो है सो हमें याद भी रखना होगा कि कौन सा स्क्रू कहाँ का है, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात है। और कौन सा हमारे इसमें पेच आ रहा है।
तो यहाँ से हम बैटरी से ओपन कर ले रहे हैं, और यहाँ पे भी हमारे 2 स्क्रू होते हैं बैटरी के पास में भी, ठीक है। तो ये जो सो हमारा CD ड्राइव का स्क्रू है, और इसके बाद में CD ड्राइव को आप ऐसे करके खींचेंगे तो ये जो सो बाहर आ जाएगा। ओके, एंड काइंड ऑफ ओके। तो हमें जो सो सभी स्क्रूज को जो सो ओपन करना है। तो जैसे कि वीडियो में देख रहे हैं कि मैं सारे स्क्रू को जो सो एक एक करके यहाँ पे निकाला और सभी को नंबर वाइज रखा, ताकि मुझे जो ये बाद में याद रहे और लगाने में ये कोई परेशानी ना हो। ऐसे में कोई इतना बड़ा प्रोफेशनल नहीं हूँ, लेकिन ये काम जो सो इतना ज़्यादा प्रोफेशनली करने का भी नहीं है कि मतलब आप भी कर सकते हो। ये वो नहीं है कि आप शॉप पे ले जाओ और शॉप वाला जो सो आपको 400-500 रुपये इसी चीज़ का चार्ज कर ले। नहीं, तो ये आप घर में भी कर सकते हैं। अगर आपके पास में स्क्रू ड्राइवर है जिससे ये खोला जा सकता है तो जरूर कर सकते हैं। वैसे मैं एक और बात बता दूं, अगर आप कैडी खरीदते हो तो कैडी के साथ में एक जो स्क्रू ड्राइवर भी आता है किसी किसी के साथ में, जिसमें आपको जो सो मीन लैपटॉप के पीछे वाले सारे स्क्रू उससे ओपन हो जाएंगे। समझ रहे हैं आप मेरी बातों को? तो ये भी आप कर सकते हैं। और हाँ, आप इन स्क्रू में ना ज़्यादा दिक्कत नहीं होता, लेकिन कुछ जो स्क्रू होते हैं वो छोटे बड़े साइज वाले होते हैं। तो ये बस ध्यान रखने वाला वही होता है कि कहाँ पे छोटा वाला लग रहा है। कि यार क्या होता है ना कि कई दफ़ा किसी किसी जगह पे छोटे लगने होते हैं, वहाँ पे बड़ा लगा दे तो वो स्क्रू वाला खुद उल्टा ख़राब हो सकता है हमारा, कि उसमें लगे ही ना बाद में, या फिर वो पूरा का पूरा यूजलेस जैसा हो जाए। ठीक है। और यहाँ पे ध्यान देने वाली एक और भी बात है कि कई बार जो स्क्रू जो हिडन भी होते हैं उसके कोई स्टिकर वगैरह के नीचे, तो वो भी आपको ध्यान देना है। कई दफ़ा ऐसा होता है कि वो दिखता नहीं, स्क्रू नहीं दिखता है, और हम जैसे उसे ओपन करने के चक्कर में तोड़ तोड़ देते हैं, और वो एक चीज़ जो टूट जाता है ना यार, बहुत दिक्कत देता है। मतलब दिक्कत देने के सेंस में ये है कि मतलब हमें जो एक अंदर से वो दुख सा होता रहता है कि यार ये मेरी वजह से टूट गया, और दूसरा कि कई दफ़ा ये भी होता है कि वो सेट नहीं हो पाता ढंग से। समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? कि वो हमें हल्का हल्का लचीला सा हो जाता है। और हाँ, पीछे से स्क्रू खोलने के बाद में आपको फ्रंट के भी स्क्रू निकालने हैं। नए वाले तो जो लेटेस्ट जनरेशन लेटेस्ट जो लैपटॉप आ रहा है आजकल सिंगल बॉडी वाला, उसमें तो कीबोर्ड भी पीछे साइड से लगा रहता है, तो इस वजह से उसमें पीछे ही सारे बट स्क्रू होते हैं और वहीं से खोलने का डायरेक्टली खुल जाता है। लेकिन जो मिड वाला था, बहुत पहले का भी नहीं, जो और अभी लेटेस्ट से थोड़ा सा पहले वाला, उसमें क्या था कि पूरी की पूरी बैक पैनल भी खुलती थी और आगे से कीबोर्ड भी। तो कीबोर्ड के अंदर भी स्क्रू होते ही होते हैं, ये तो ध्यान दीजिएगा ही। जिस भी की लैपटॉप में कीबोर्ड निकल रहा हो, समझ लीजिए कीबोर्ड के नीचे स्क्रू है। समझे आप? हाँ। और वैसे लेटेस्ट वाले जो भी आ रहे हैं उसमें यूनिबॉडी आता है, उसमें तो कीबोर्ड पीछे साइड से लगता है, उसमें तो कीबोर्ड चेंज करने का भी बहुत झमेला है। पुराने वाले थोड़े से मुझे अच्छे लगते थे यार, कीबोर्ड भी अपनी मर्जी से है, वो मैं चेंज कर सकता हूँ कैसे भी करके, है कि नहीं? यहाँ पे मेरा जो कीबोर्ड हो गया है ओपन, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे बहुत आराम से इसके पत्ती को निकालना होता है। अगर ये हल्का भी डैमेज हो गया तो आपका कीबोर्ड वर्क करना बंद कर देगा। और आप पीछे से वो जो वायर दिख रहा है आपको, वो वायर भी हटाना है, जो कि आपकी CD ड्राइव को कनेक्ट कर रहा है डायरेक्टली कैडी को, हमें सॉरी CD ड्राइव को, जिसमें आप कैडी लगाइए या फिर CD ड्राइव लगाइए। और फिर आपको मैं दिखा रहा हूँ जो जो स्क्रू है, वो स्क्रू जो से आपको ओपन करने हैं। हालांकि ये आपके लैपटॉप के में डिफरेंट भी हो सकते हैं, जो आपका अगर लैपटॉप अलग है तो उसमें स्क्रू के पोजीशन भी अलग हो सकते हैं, तो वो आप सारे आपको खोलने हैं। ऐसा मत ध्यान दीजिएगा, अपना ज्ञान मत लगाइएगा कि यार ये हो सकता है स्क्रू जैसे ऊपर वाले को ही टाइट कर रहा है, बस नहीं। वो आगे से पीछे मतलब पूरे की पूरी बॉडी तक को कनेक्टेड रहता है। और सेफ साइड के लिए आप जैसे इसे ओपन कीजिएगा तो ज़्यादा बेटर होगा। हाँ, तो मैंने तो कर लिया था ओपन अपने टाइम पे। और एक और बात मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि यार जब भी ये चीज़ें करो ना, कि जो चीज़ें आपको थोड़ा सा लगे कि थोड़ा मुश्किल सा है, तो उसका आप वीडियो रिकॉर्ड किया करो। वीडियो रिकॉर्ड करने से क्या होगा कि अगर बाई चांस आप भूल जाते हो कि ये स्क्रू कहाँ था और ये कैसे कनेक्टेड था, तो आप अपना ही वीडियो देख करके जरूर एक बार लगा सकते हो आइडिया कि अच्छा हाँ, मैंने ये चीज़ यहाँ से खोला था। ये भी काफ़ी अच्छी बात होती है वैसे। ठीक है। तो ये हमारा हो गया है सारा कुछ। अब जैसे बड़े आराम से इसको लगाना है, क्योंकि हमने जो स्क्रू खोले ना वो हिंज हट गया है, हिंज के स्क्रू भी खोल दिया, तो अब इसे हमें आराम आराम से इसे निकालना है बाहर। ठीक है।
पीछे वाले बैक पैनल को। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे आपको बड़े ही आराम से इसको जो सो बाहर निकालना है, मतलब बैक पैनल को। ध्यान रखिए कि कोई भी जो सो लॉकिंग मैकेनिज्म इसका टूट ना जाए। और हाँ, ताकत तो थोड़ा सा लगाना पड़ेगा आपको, लेकिन वही आपको देखने वाली बात है, हल्का हल्का नाखून से प्रेस करके उसके आप जो सो ओपन कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे अगर प्लास्टिक का कोई चीज़ पतला सा है तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि क्या कहते हैं, फ़ोन के लिए ओपनिंग के लिए जो आता है, स्क्रीन ओपनिंग वाला जो होता है, प्राइंग टूल्स बोलते हैं उसको, वो चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे वैसे मेरा ये नाखून से निकल गया था, और मेरे पास में ऐसे कोई प्राइंग टूल्स वहाँ पे था नहीं, तो इस वजह से मैंने खुद से ही जैसे हुआ हो पाया मैंने निकाल दिया इसे। ठीक है, और बस मैं ये चीज़ का ध्यान रख रहा था कि ये बहुत ही आराम से हो, इसमें कोई ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट ना हो जाए, और कोई मैकेनिज्म अगर एक भी टूट जाता है तो और बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाता है, अगर फिर पूरा का पूरा पैनल भी चेंज करना पड़ सकता है अगर हिंज विंज के पास का टूट गया तो, समझ रहे हैं आप। और हिंज के पास का बहुत कमज़ोर भी होता है और बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट भी होता है, दोनों चीज़ें एक ही जगह पे होता है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये जो सो मेरा हिंज के पास में अभी फंसा हुआ है, तो उसी को मैं जो सो बहुत ही आराम से निकालने की कोशिश कर रहा था, और हालांकि वजह से वीडियो की कवरेज में नहीं आ पाया, एंड ये जो सो मेरा निकल गया। आप देख सकते हैं पैनल, बैक पैनल, और ये रहा इसका मदरबोर्ड, वन साइड में है, हार्ड ड्राइव वहाँ है। वैसे यार इससे जो पहले वाला लैपटॉप हुआ करता था मेरा, जिसमें ये आराम से हार्ड ड्राइव निकल जाता था और रैम भी, यहाँ तो रैम चेंज करने के चक्कर में भी पूरा खोलना पड़ जाएगा। सो यहाँ पे हमारा जो है हार्ड ड्राइव है। यप, तो आप ये देख सकते हैं, ये जो हमारा हार्ड ड्राइव है, और ये हार्ड ड्राइव जो कनेक्टेड है एक वायर से, तो मे भी हो सकता है वायर में भी फॉल्टी हो सकता है अगर आप हार्ड ड्राइव का भी काम नहीं कर पा रहे हैं तो। ठीक है, तो अभी जैसे हम हार्ड ड्राइव को ओपन करेंगे, और उस जगह पे हमें जैसे एसएसडी को फिट करना है। ठीक है, तो ये जैसे स्क्रू है हार्ड ड्राइव के चारों साइड में, वो स्क्रू हम जैसे अभी निकालेंगे, और स्क्रू निकालने के बाद में वहाँ पे हम लगाएंगे अपना एसएसडी सेम प्लेस पे, क्योंकि एसएसडी का भी साइज जो है सेम ही होता है। ठीक है, ओके। ओके, तो मैंने इसके चारों स्क्रू खोल लिए, और ये जो आप देख सकते हैं कि एक जो सो यहाँ पे वायर, मतलब कि एक पीसीबी टाइप का जो कि हार्ड ड्राइव को मदरबोर्ड से कनेक्ट किया हुआ है। हालांकि ये अच्छी भी चीज़ है कि हम जैसे इसको भी चेंज कर सकते हैं अगर दिक्कत देता है तो। और वैसे मेरे को लगा था पहले ऐसे ही खुल जाएगा, लेकिन नहीं, मेरे को पूरा का पूरा हार्ड ड्राइव निकालना पड़ा विथ पीसीबी, और उसके बाद में हमने इसको जो सो फिर से हटाया। देख सकते काफ़ी टाइट था यार, वैसे सही बताओ तो, जो कि हमारे आई मीन सीपीयू के अंदर में होता है उतना ज़्यादा ये हल्का था नहीं, तो मैंने इसको नीचे वाले मदरबोर्ड के पास से ही खोल दिया यहीं से, और बाद में इसे मैंने हटा दिया। ठीक है, हो गया।
ओके, तो मैंने यहाँ पे हार्ड ड्राइव को जो सभी स्क्रू निकाल के लगा हटा दिया, और इसमें जो अब हम अपने एसएसडी को अनबॉक्स कर लेते हैं और इसको हम सेट करते हैं। ठीक है, तो ये हमारा WD ग्रीन, और WD ग्रीन जो है सो ठीक है, मिड रेंज एसएसडी अच्छा है, और इसका वेट काफ़ी हल्का है। सही बताऊँ तो मैकेनिकल ड्राइव से बहुत हल्का, इवन लगता ही नहीं है, ये लगता रहता है कि एसडी कार्ड के इतना ये है वैसे। ठीक है, तो ये हमारा जो एसएसडी निकल गया बाहर, और अब इसको जो हम इसके केसिंग जो इस तरीके से दिया गया इसमें फिट करेंगे। ठीक है, और याद रखें जिस तरीके से हार्ड ड्राइव था उसी तरीके से आपको सेम इसको फिट करना है। और ये हार्ड ड्राइव से हल्का पतला होता है, तो इसलिए आपको इसे जो हल्का ऊपर उठा के टाइट करना होगा। जो स्क्रू हमने निकाले थे वो स्क्रू जो है दोबारा से इसमें हमें टाइट करने हैं। ये हमारा हो गया सेट। ओके, तो यहाँ पे एसएसडी जो हमारा सारा का सारा स्क्रू हो गया टाइट, और अब जैसे इसके कनेक्टर था, कनेक्टर को हम इसमें सेम लगा देंगे जैसा हमने निकाला था इस हार्ड ड्राइव से, और थोड़ा सा हार्ड एंड प्रेस करने के बाद में लग गया, और इसके जो स्क्रू को टाइट करके और फिर से इसको हम लगा देंगे जैसे हमने निकाला था इसे मदरबोर्ड से। ठीक है, और दोस्तों बताओ तो बहुत ही सिंपल है, इतना कोई बहुत ज़्यादा ये कोई हार्ड काम नहीं है कि चेंज करना इतना ज़्यादा ये हो जाएगा मुश्किल, नहीं, बहुत आसान है। और आप देख सकते हैं बगल में जैसा रैम का भी स्लॉट है, वो भी जैसा आप आराम से इसको भी चेंज कर सकते हैं, रैम भी। लेकिन हाँ, रैम भी चेंज करने के लिए आपको जैसा या अपग्रेड करने के लिए पूरा का पूरा आई मीन बैक पैनल हटाना होगा डेडिकेटेडली पूरा। ओके, सो हम जैसे इसके सारे स्क्रू को भी फिर से अब टाइट कर दे रहे हैं, जैसे जैसे हमने निकाला था वैसे वैसे इसे दोबारा से लगाना है। और अगर आप थोड़ा बहुत साफ साफ करना चाहते हो अपने लैपटॉप को, तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं, क्लीनिंग वगैरह। वैसे मैं ये नहीं सजेस्ट करूँगा कि आप जो सो इसके फ़ैन को निकाल कर क्लीन करें, क्योंकि उसके लिए आपको पेस्ट होना ज़रूरी है, मतलब कि जो थर्मल पेस्ट होता है वो, क्योंकि वो पहले सीपीयू जीपीयू दोनों होकर के हीट सिंक जो आ रहा है वो हीट सिंक आप निकालेंगे तो थर्मल पेस्ट आपको दोबारा से लगाना पड़ जाएगा। समझ रहे हैं आप? ये सारा कुछ हो गया। तो जो मैं बात कर रहा था वो यही था कि इसके फ़ैन वगैरह को फूक वूक के जो क्लीन करना है आप वो कर सकते हैं। वैसे इसको पूरा भी क्लीन किया जाता है, सर्विस के अंदर में यही होता है, और मैं आपको तो यही सजेस्ट करूँगा कि करीब करीब एक एक साल पे आपको इसे सर्विस करवाना चाहिए। तो दोस्तों जैसे जैसे हमने बैक पैनल निकाला था वैसे ही आपको जो दोबारा से फिट करना है,
और कोई इसमें बहुत ज़्यादा हार्ड काम नहीं है, बहुत आसानी से फिट हो जाता है। बस आपको जो सो देख लेने हैं कि वो सभी जो चीज़ें कंपोनेंट जैसे जैसे निकाला तो वैसे वैसे ही लगा हुआ है या फिर नहीं। अगर एक भी रह गया तो यार आप समझ सकते हो दिक्कत हो जाएगा, तो इसीलिए तो यहाँ पे मैं इसको किया फिट। और इसके बाद में बहुत ही धीरे धीरे हमें जैसे इसे दूसरे साइड में ओपन करके इसको पूरा का पूरा चेंज कीबोर्ड वाला अंदर से लगाना है। ठीक है। हो गए। तो मैंने इसे बहुत ही आराम से पलटा है, क्योंकि यहाँ पे हिंज का थोड़ा दिक्कत होता है। आप हिंज के पास में पकड़ के इसे जो सो ओपन कीजिए, और जैसे जैसे आपने वायर को निकाला तो वैसे वैसे आपको जो सो वायर दोबारा से लगाना भी होगा। आप देख सकते हैं ये जो सो हमारा जो पीछे से आ रहा है सीडी केसिंग वाला, मतलब कि जिसके अंदर में हम एक कैडी और सीडी ड्राइव जो भी लगा सकते हैं, उसका जो सो ये पिन है, और इसको आपको इसी ऊपर से ऐसे लगाना है। फिर इसके बाद में जो सो कीबोर्ड का भी पत्ती लगाना है, लेकिन उससे पहले आपको जैसे यहाँ पे सारे स्क्रू टाइट करने हैं। समझ रहे हैं आप? जो जो स्क्रू आपने निकाले थे वो सारे। तो दोस्तों सारे स्क्रू लगाने के बाद में आपको बड़े आराम से इसके कीबोर्ड को फिट करना है। और जैसे आपने निकाला था इसे वन बाय वन, वैसे इसको आप हल्का से दबाएंगे आप आगे की साइड से, तो ये लॉक हो जाएगा। ठीक है। और आप देख सकते हैं सारा कुछ होने के बाद में फिर से हमें जैसे बहुत ही धीरे धीरे इसको ओपन करना है। सॉरी, बैक साइड पलटा के सारे स्क्रू जैसे जैसे आपने निकाले थे वैसे वैसे स्पेस सॉरी मैंने स्क्रू पूरे के पूरे लगाने हैं इसमें।
ओके, तो बस ये बचा है। इसमें जो हम कैडी लगा रहे हैं अभी यहाँ पे फिलहाल। इसको लगाने के लिए कुछ नहीं, बस आपको ये जो चीज़ है ये निकाल के सेम टू सेम उसी प्लेस पे आपको यहाँ पे सेट करना होता है। तो आप देख सकते हैं ये स्क्रू यहाँ पे दे रखा है, और ये यूनिवर्सल होता है। आपका कोई भी किसी भी तरीके से लैपटॉप है और उसमें अगर CD ड्राइव दे रखा है तो मोस्ट प्रोबेबली ये इसी तरीके से लगने वाला है। ठीक है, चलिए। तो इस वाले में लगेगा ये। ये हमारा हो गया फिट। और अभी जैसे हमें अपने इस हार्ड ड्राइव को यहाँ पे सेट करना है इस तरीके से। इसको आगे की ओर कीजिएगा तो ये हो गया। और इसके पीछे जैसे हमें 4 स्क्रू लगाने हैं, जो कि ये है। और उसके बाद में आपको जैसे इसे फिट करना है जो हमारे फ्रंट का, तो दैट मीन्स इट गोज लाइक। ओके, ये हमारा हो गया फिट। और इसकी स्क्रू को भी हमें कर देना है टाइट अप। या दैट्स हो गया। और अब ये हो गया रेडी। और अब इसे हमें करना होगा बूट। हो गए। तो ये बोर्ड जो है सो हमारे हार्ड ड्राइव से ले लिया है बेसिकली, और इसको जो सो हमें चेंज करना है SSD पे। फिलहाल कोई नहीं, पहले एक बार बोट होने जा देते हैं।
हो गया। हो गया। सो यहाँ पे डिस्क 0 भी है, WD 120 GB, बट वो जो सो अभी रीडेबल में नहीं आ रखा है, समझ रहे हैं कि सीन ये है कि उसका जो सो अभी तक कुछ ड्राइव वगैरह बना नहीं है। तो चलिए अब जैसे हम इसको बायोस में लेके जा रहे हैं। वैसे तो एक और भी ऑप्शन है कि हम सब पूरे के पूरे इसके विंडो को ही सीधा कॉपी कर दे, जो अभी फ़िलहाल है वो चीज़ें सीधी सीधी कॉपी हो जाए, ठीक है। बट अगर हम दोबारा से विंडो डाल देते हैं तो अगर कोई और भी दिक्कत होता है तो वो भी सॉल्व आउट हो जाएगा। ओके। तो दोस्तों अभी जो सो हमें क्या करना है, इसका जो सो बूट लोडर चेंज करना है और हमें चेंज मारना है कि ये जो सो SSD से बूट करे और पहला जो सो हमारा पेन ड्राइव से भी बूट करे। तो इसके लिए आपको जो सो F12 दबाना होगा और ऑन होते ही, तो जैसे ही ऑन होता है तो मैं जो सो इसे F12, ओके आई थॉट हुआ नहीं, ठीक है। ओके। तो अभी जैसे हमारे पास में आ गया है बायोस सेटअप, चेंज बायोस मोड सेटिंग, बायोस सेटअप में हम चलते हैं एक बार। ओके। बूट सीक्वेंस, हो गया। तो जिस तरफ से ये डिस्क्रीट ड्राइव है, USB स्टोरेज डिवाइस, CD रॉ ड्राइव, तो इसको हम हटा दे रहे हैं क्योंकि हमें CD ड्राइव से नहीं करवाना है बूट। M.2 SSD, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको जो सो ऊपर लेके चलते हैं, सबसे पहला। फिर USB स्टोरेज को हम उसके बाद रखते हैं, नहीं सबसे पहले। फिर जो सो हम इंटरनल HDD को रखते हैं, इंटरनल हार्ड ड्राइव। तो इंटरनल हार्ड ड्राइव की जगह पे हमारा जो सो SSD लगा हुआ है, ठीक है। तो हम इसे करते हैं अप्लाई, सेव, ओके
USB M.2 इंटरनल, और ये तो अब हम इससे एग्जिट करते हैं। ओके, तो अभी जैसे हमारा ये UEFI मोड में है, इसको लेजेसी मोड में लेके आना है हमें। ठीक है, बायोस मोड सेटिंग तो ऑफ है, इसको हमें जैसे ऑन कर देना है। प्रोसेस यस, लाइट चेंजेस यस। से बैठे हुए हो। ओके, आई थिंक ले लिया। रिकॉर्डिंग ओके, तो दोस्तों ये हमारा विंडो इंस्टॉलेशन आ चुका है। अब इसको हम करते हैं नेक्स्ट, इंस्टॉल नाउ। ओके, आई डोंट हैव, और हमें जैसे प्रो वर्जन करना इंस्टॉल। कस्टम, ओके। सो हमारा जैसा अभी अनअलोकेटेड जो स्पेस है वही है हमारा SSD का, देख सकते हैं। बाकी जो भी है ये 500 MB अनअलोकेटेड है, ये हमारे हार्ड ड्राइव का है, ये सब इसका है हार्ड ड्राइव के अंदर में, क्योंकि ड्राइव 1 का पार्टीशन है, ड्राइव 0 का अनअलोकेटेड है, तो इसी को हम करते हैं यहाँ पे डायरेक्टली नेक्स्ट। बाई चांस कभी कभार नेक्स्ट नहीं होता तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे F8 दबा के उसे पूरा का पूरा क्लीन करना होता है। चलिए, तो अभी से अनअलोकेट में इसको मैं कर दे रहा हूँ नेक्स्ट। ओके, और बाद में हम इस सबको डिलीट कर देंगे। और हाँ, जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे तो इसके पार्टीशन 0 का भी कई सारे यहाँ पे पार्टीशन बना देगा। कुछ कुछ चीज़ें जो होती है वो विंडो को चाहिए होता है, तो यहाँ पे बस अभी हमें वेट करना है जब तक ये पूरा का पूरा इंस्टॉल होता है। एंड उसके बाद में आप मज़े ले सकते हैं SSD का 10 टाइम फास्टर अपने लैपटॉप को बना के। ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो विंडो कॉपी वगैरह होना स्टार्ट हो गया। दोस्तों यहाँ पे मैं एक बात आपको बताना चाहूँगा कि जब ये सारा प्रोसेस चल रहा होता है, लास्ट में फिनिशिंग अप के बाद में यहाँ पे क्या होता है, एक बार री स्टार्ट होता है। जब री स्टार्ट हो ना, तब आप पेन ड्राइव निकाल दिया कीजिए, क्योंकि अगर आप नहीं निकालेंगे तो वो आपको दिक्कत दे सकता है। अब किस तरीके से, वो दोबारा से विंडो इंस्टॉल होने लग जाएगा, क्योंकि हमने इसमें कर दिया क्या, पेन ड्राइव को सबसे ऊपर। समझ रहे हैं? चलिए जस्ट वेट करते हैं ये कॉपी होने का।
ओके, सो ये जस्ट 100% होने का हम वेट करते हैं तब तक। हाँ हो गया। ओए, तो दोस्तों यहाँ पे जैसे ये स्टार्ट होगा तो हमें इसमें से यहाँ पेन ड्राइव हटा देना है, ठीक है। हो गया।
ओके, तो दोस्तों यहाँ पे जो सो हम दोबारा से अभी जो सो आ गए हैं और एसएसडी वगैरह सब कुछ हो गया कंप्लीट, विंडो सब कुछ मैंने डाल दिया। तो चलिए अभी करते हैं मैं इसको दोनों को शुरुआत। सो ये भी हो गया और ये भी हो गया, ठीक है। तो अभी आप देखिए कितने देर में जो सो ऑन होता है। वाओ, 13 सेकेंड और ये देखिए। सो दैट मीन जो 19 सेकंड में मुझे सो विंडो वर्किंग के लिए आ चुका है अपने पास, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कितना टाइम का डिफरेंस है, कहाँ 1 मिनट 40 सेकंड और कहाँ ये जो सो 19 सेकंड। अगर मान लेते हैं 23 सेकंड भी अगर प्रॉपरली देखते हैं तो काफी स्पीड है, ठीक है। और उसके बाद मैं रिस्पॉन्सनेस की बात करता तो देख सकते हैं आप यहाँ पे, जैसे पहले मैं अगर माइक्रो कंप्यूटर खोलता था थोड़ा टाइम लेता था, लेकिन अब बहुत ही स्पीडली फास्ट खुल रहा है। तो दोस्तों ये होता है डिफरेंस एसएसडी और एचएचडी में, ठीक है। और आशा करता हूँ ये वीडियो को पसंद आएगा। तो दोस्तों वीडियो को कर दीजिए लाइक शेयर कमेंट, जी हाँ। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो दोस्तों चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मैं रोजाना आपके लिए इसी तरीके से नए वीडियोस लाते रहता हूँ। तो दोस्तों मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम।